मेरी कविता का शीर्षक है माँ और फूल। भाग 1। माँ, तुम्हारा स्पर्श लगता है मुझे फूलों की तरह। माँ, तुम्हारी बातें महका करती हैं मेरे जहन में तुम्हारे बाद भी। माँ, तुम्हारा आंचल जैसे फूल ही फूल और हजारों फूल। पर माँ, ना जाने फिर भी क्यों हमेशा भीगी रहती हैं तुम्हारी पलकें, लहू लोहान रहते हैं तुम्हारी उंगलियों के पोर। कांटों की छुअन से तार तार रहता है तुम्हारा आंचल। अच्छा माँ, तुम्हारे, मेरे और इन फूलों के बीच कहाँ से आते हैं ये कांटे। भाग 2। माँ, तुमने लगाया था ना अपने घर के आंगन में फूलों का पौधा, अब वो बड़ा हो गया है। मुझे याद है माँ, सीधी पड़ती धूप से तुम उसे किस तरह बचाती थी। जब कभी घुमड़ते मेघ, कड़कती बिजलियाँ, पड़ते थे ओले, तुम उसे उठाकर रख देती थी आंगन से घर की रसोई में। ठीक उसी तरह जिस तरह पिताजी माँ के खर्चे से बचे हुए पैसे रख देते थे तुम्हारे पास। माँ, तुम्हारा वो नन्हा सा फूलों वाला पौध अब बड़ा होकर पेड़ हो गया है। अब वो पेड़ हो गया है, अब बिखेर देता है वो घर के आंगन में फूल ही फूल और हजारों फूल। कविता का शीर्षक है बाल श्रमिक। नन्हे हाथों का मोल बड़ा अनमोल है साहब, क्योंकि उनके साथ ही बिक जाता है उनका सब कुछ। खिलता बचपन, मासूम मुस्कुराहट, माँ की लोरियाँ और सुनहरे कल की आहट। और आप किसी मालगुजार की तरह खरीद लेते हैं टके दो टके में उनका सब कुछ, और बदले में देते हैं थकी हुई सांसें, बोझिल मुस्कान, माँ के लिए 2 रोटियाँ और बाल श्रमिक की अमिट पहचान। इस कविता का शीर्षक है बदलाव। वो कहते हैं कि इंसान की इंसानियत खो गई। वो कहते हैं कि इंसान की इंसानियत खो गई। पहले दुनिया कुछ और थी और अब कुछ और हो गई। गिरगिट की तरह रंग बदलते हैं लोग वक्त के साथ, जब से दिया है इस विकास के हाथों में हाथ। सोचने की बात है, बदले हैं हम सभी, मैं भी, वो भी और आप भी। पहले बदला उद्देश्य, फिर बदला पहनावा और फिर बदल गई हमारी भाषा। पहले बदला उद्देश्य, फिर बदला पहनावा और फिर बदल गई हमारी भाषा, और फिर धीरे धीरे बदल गई हमारी आत्मा की परिभाषा। अब क्यों दुखी नहीं होते हम किसी के कत्ल पर। अब क्यों दुखी नहीं होते हम किसी के कत्ल पर। क्यों नहीं बहते भावुकता के सागर में किसी के बिछुड़ने पर। क्यों नहीं बहते भावुकता के सागर में किसी के बिछुड़ने पर। लालच ने हमसे क्या क्या ना कराया। लालच ने हमसे क्या क्या ना कराया। पैसों के लिए भाई ने भाई को मरवाया। क्यों हो गए हैं हमारे आदर्श खोखले। क्यों हो गए हैं हमारे आदर्श खोखले। बढ़ते जा रहे हैं क्यों ये ढकोसले। क्यों नहीं बांटते खुशियाँ आपस में अब। क्यों नहीं बांटते खुशियाँ आपस में अब। क्या हम में इतना अंतर था तब। क्या हम में इतना अंतर था तब। इन सवालों में खुद को खोजती हूँ। शायद वो ठीक कहते थे ये सोचती हूँ कि इंसान की इंसानियत खो गई है। पहले दुनिया कुछ और थी और अब कुछ और हो गई है। पहले दुनिया कुछ और थी और अब कुछ और हो गई है। इस कविता का शीर्षक है तनिक सी उम्मीद। खेतों में जैसे जैसे फूलने लगी सरसों, साथ साथ फूलने लगे बुधिया के सपने भी। खेतों में जैसे जैसे फूलने लगी सरसों, साथ साथ फूलने लगे बुधिया के सपने भी। और फूलों के बीच आकार लेने लगी उसकी पत्नी की आस्था।
और फूलों के बीच आकार लेने लगी उसकी पत्नी की आस्था। वो पूजने लगी देवी देवताओं को, वो पूजने लगी देवी देवताओं को, मनाने लगी मन्नतें, जिवाने लगी सुहागनें। घूंघट की ओट से खनकने लगे फागुनी गीत और तोड़ने लगे एक लंबी पसरी चुप्पी। बच्चों में दौड़ने लगी जैसे नई उमंग। द्वार पर बैठे बाबा के हुक्के की गड़गड़ाहट में उभरने लगा, द्वार पर बैठे बाबा के हुक्के की गड़गड़ाहट में उभरने लगा और भी ठसकपन, ऐसे जैसे सरसों की चिकनाहट उतर आई हो उनके जीवन में समूची की समूची, तनिक सी उम्मीद पर। इस कविता का शीर्षक है प्रेम की सरसता। अभी तक बचा हुआ है बूंद भर प्यार मुझ में कहीं, तुम्हारी यादों की नमी होले से मेरे अंतस्थ को कर देती है तर। तुम्हारे मिलन की कसक भिगो देती है मेरा एकाकीपन, फिर मेरी उदासियों पर बरस जाते हैं जाने कहाँ से बादल। शायद तुम्हारा छुपा हुआ एक बूंद प्यार ही मुझ में भर रहा है प्रेम की सरसता अभी तक। इस कविता का शीर्षक है धरती। क्या? धरती। धरती। तुम अगर चाहती तो बन सकती थी खुला आसमान, तुम अगर चाहती तो बन सकती थी खुला आसमान, पर तुम बनी धरती ताकि असंख्य जीव जंतुओं का भार उठा सको अपने ऊपर। तुम अगर चाहती तो बन सकती थी घुमड़ते बादल, तुम अगर चाहती तो बन सकती थी घुमड़ते आवारा बादल, पर तुम बनी धरा ताकि सीने पर चलते हल्की खरोंचों की असहनीय पीड़ा को भुला सको फसलों की लहलाहट में। हजारों नाचते गाते लोग, बदलती पीढ़ी पर पीढ़ी, पर तुम निर्लिप्त भाव से अपने स्थान पर तटस्थ खड़ी हो। लेकिन हे शक्ति स्वरूपा, जब भी कभी तुम्हारी हलचल कई पीढ़ियों को एक साथ झोंक देती है विनाश के गर्त में, तब सोचती हूँ तुम्हारा धरती होना बहुत अच्छा था, तुम्हारा आसमान होना बहुत अच्छा था। किंतु हे शक्ति स्वरूपा, जब भी कभी तुम्हारी हलचल कई पीढ़ियों को एक साथ झोंक देती है विनाश के गर्त में, तब सोचती हूँ तुम्हारा खुला आसमान होना बहुत अच्छा था, क्योंकि माँ का ममता भरा हृदय हजारों उपेक्षाओं के बाद भी कभी नहीं देता श्राप अपनी संतानों को। अगली कविता का शीर्षक है अजन्मे सपने। अलसाई भोर की स्वर्णिम कोमल किरण सी झांक रही है मुझ में कहीं से उम्मीद। अलसाई भोर की स्वर्णिम कोमल किरण सी झांक रही है मुझ में कहीं से उम्मीद। हजारों निराशाओं के सघन अंधकारों के बीच कभी अब भी तराश रही है अजन्मे सपनों के बुत। हजारों निराशाओं के सघन अंधकारों के बीच अभी भी तराश रही है मुझ में अजन्मे सपनों के बुत। निरंतर कर रही है कोशिशों का प्रहार, उन्हें आकार देने का अथक प्रयास। निरंतर कर रही है कोशिशों का प्रहार, उन्हें आकार देने का अथक प्रयास। पर श्रेष्ठ शिक्षक सा समय हर बार पढ़ाता है नया पाठ, देता नया आकार नई सीख। सचमुच एक कठिन तपस्या है अजन्मे सपनों का साक्षात स्वरूप देना। सचमुच एक कठिन तपस्या है अजन्मे सपनों को साक्षात स्वरूप देना। उतना ही कठिन जितना किसी पत्थर को आस्था और विश्वास से देवतुल्य बनाना, उतना ही कठिन जितना किसी पत्थर को आस्था और विश्वास से देवतुल्य बनाना। अगली कविता का शीर्षक है वो और मैं।
उसमें गुरूर था पुरुषत्व का, उसमें गुरूर था पुरुषत्व का, वो आसमान हो गया। मुझ में सुकून था धैर्य का, मैं धरती हो गई। उस पर भी करता रहा वो मन मर्जियाँ अपनी, मेरी आदत थी सहना, मैं सहती रह गई। कभी वो बादल सा बरसा तो कभी आंधी सा गुजरा, मैं कभी सिमटी उसकी शीतलता में तो कभी उसके विरोध की तपिश में झुलसती रह गई। हजारों बार लहू लोहान की उसने मेरी भावनाएं, हजारों बार लहू लोहान की उसने मेरी भावनाएं, कई बार पहुंचाई पीड़ा मेरे अंतर्मन को। कुछ संकोच था मुझ में, मैं सकुचाती रह गई। जिससे जन्मा वो किया उसी कोख को लज्जित, जिससे जन्मा वो किया उसी कोख को लज्जित, पर मर्यादा थी मुझ में, मैं मर्यादित रह गई। पर भूल गया वो शायद और कर बैठा अपनी सारी सीमाएं पार, पर भूल गया वो शायद और कर बैठा अपनी सारी सीमाएं पार, कि मैं जन्मदायिनी अन्नपूर्णा संरक्षिका ही नहीं, मैं जन्मदायिनी अन्नपूर्णा संरक्षिका ही नहीं हूँ, मैं दुर्गा चंडी और रिपुमर्दिनी भी हूँ, मैं दुर्गा चंडी और रिपुमर्दिनी भी हूँ। मेरी एक थिरकन तहस नहस कर देगी उसकी सारी नस्लें, छीन लेगी उससे उसके पुरुषत्व के गुरूर का सारा आसमान, हमेशा हमेशा के लिए। मेरी अगली कविता है भूख की पीड़ा। हाँ, भूख की पीड़ा जी। हाँ साहब, जिंदगी की जंग अब तक हमने ऐसे ही लड़ी है। हाँ साहब, जिंदगी की जंग अब तक हमने ऐसे ही लड़ी है, क्योंकि रोटी की गोलाई से ज़्यादा भूख की पीड़ा बड़ी है, क्योंकि रोटी की गोलाई से ज़्यादा भूख की पीड़ा बड़ी है। विधाता ने हमारे भाग में संघर्ष का बीज ही बोया है, विधाता ने हमारे भाग में संघर्ष का बीज ही बोया है। क्या फ़र्क पड़ता है साहब, मेरा बच्चा रोटी की जिद में अभी खाली पेट सोया है। क्या फ़र्क पड़ता है साहब, मेरा बच्चा रोटी की जिद में अभी खाली पेट सोया है। क्या पता था कि हमारे खून पसीने से आई ये तरक्की एक दिन इतना इतराएगी। क्या पता था कि हमारे खून पसीने से आई ये तरक्की एक दिन इतना इतराएगी। ये मीलों फैली काली नागिन सी सड़क हमारी ज़िंदगी ही डस जाएगी, ये मीलों फैली काली नागिन सी सड़क हमारी ज़िंदगी ही डस जाएगी। बाता अनुकूलित कमरों में बनी योजनाएं तो बस कागज़ों में ही रह जाती है, बाता अनुकूलित कमरों में बनी योजनाएं तो बस कागज़ों पर ही रह जाती हैं। ये हमारी व्यवस्था है साहब, जो चिलचिलाती धूप में चटकती सड़कों पर ले आती है, जो चिलचिलाती धूप में चटकती सड़कों पर ले आती है। गोलनुमा ऊंची इमारतों से राहतों की आहट, गोलनुमा ऊंची इमारतों से राहतों की आहट हमारे कानों तक तो आती है, हमारे कानों तक तो आती है। पर क्या करें, हम तक आने से पहले भ्रष्टाचार के कफनों में ही दफन हो जाती है। ये नुमाइशों का दौर है साहब, पर्दे के पीछे का दर्द किसी को नहीं दिखता। ये नुमाइशों का दौर है साहब, पर्दे के पीछे का दर्द किसी को नहीं दिखता, कोई समझ नहीं पाता है। और मज़दूर सड़क पर ही जन्म लेता है, सड़क पर ही मर जाता है। मज़दूर सड़क पर ही जन्म लेता है, सड़क पर ही मर जाता है। मेरी अगली कविता का शीर्षक है कभी कभी। अब भी कभी कभी जी लेती हूँ मैं तुम्हारी प्रेयसी वाली ज़िंदगी। कभी कभी अब भी सजा लेती हूँ तुम्हारे सपने अपनी आँखों में। जानती हूँ अब तुम नहीं लौटोगे कभी, फिर भी हो उठती हूँ बेचैन हर आहट पर। कर लेती हूँ कभी कभी हंसी ठिठोली हम उम्र सहेलियों के साथ,
तो कभी ढूंढती हूँ तुम्हारी खुशबू अपनी हंसी में, तो कभी ढूंढती हूँ तुम्हारी खुशबू अपनी हंसी में। कभी कभी मन होता है सज लूँ मन भर के, पहनूँ खिलते रंगों के परिधान, लगा लूँ मिलती जुलती रंग की बिंदिया तुम्हारे नाम की। कभी कभी पहनना चाहती हूँ भर भर कलाई चूड़ियाँ, फिर देखना उनकी खनक में तुम्हारी मुस्कुराहट। पर ये सब कुछ बस तुम्हारे लिए, पर ये सब कुछ बस तुम्हारे लिए, हाँ तुम्हारे लिए ही। अब भी कभी कभी तुम्हारे जाने के बाद भी जी लेना चाहती हूँ मैं जी भर के, इस सड़ी गली कुप्रथाओं की गिद्ध सी पैनी दृष्टि से लड़कर तुम्हारी प्रेयसी वाली जिंदगी। मेरी अगली कविता का शीर्षक है कहावतें। कहावतें। कभी कभी कहावतें भी होती हैं झूठी, कभी कभी कहावतें भी होती हैं झूठी, कि प्रेम से पिघलते हैं पाषाण, कि प्रेम से पिघलते हैं पाषाण। कहीं कहीं प्रेम की सरसता, कहीं कहीं प्रेम की सरसता भी नहीं पिघला पाती पत्थर की कठोरता को, कहीं कहीं प्रेम की सरसता भी नहीं पिघला पाती पत्थर की कठोरता को। उसके लिए नितांत तो आवश्यक हो जाती है पत्थर पर छेनी और हथौड़े की मार, जो दे पाए सही और सुगण आकार। कभी कभी कोई कहावत उतरती है बिल्कुल सटीक, कि लातों के भूत बातों से नहीं मानते कभी। मेरी अगली कविता का शीर्षक है जाने क्यों। जाने क्यों जब भी लिखना चाहती हूँ तुम पर कुछ अल्फाज भीग जाते हैं मेरे। जाने क्यों जब भी लिखना चाहती हूँ तुम पर कुछ अल्फाज भीग जाते हैं मेरे, आँखों की नमी कागज़ पर उतर आती है जाने कैसे। आँखों की नमी कागज़ पर उतर आती है जाने कैसे। फिर मौसम कोई भी हो काले घने बादल छा जाते हैं, मेरी आहें बदल जाती हैं पक्षियों के कलरव में, ठहर जाती हैं घड़ी की सुई वहीं की वहीं, बैसी की बैसी। सिमट जाती हैं सारी की सारी ख्वाहिशें सिर्फ तुम पर ही, बस जाने क्यों। अगली कविता का शीर्षक है क्या लिखूं। क्या लिखूं, क्या लिखूं, क्या लिखूं, क्या लिखूं तुम पर। नहीं चली मेरी कलम तुम्हारी व्यथा पर, नहीं चली मेरी कलम तुम्हारी व्यथा पर। हिंदी के अथाह शब्द सागर में भी नहीं मिले मुझे वो शब्द, जो कागज़ पर उतार पाते तुम्हारी अंतहीन पीड़ा को। हिंदी के अथाह शब्द सागर में भी नहीं मिले मुझे वो शब्द, जो कागज़ पर उतार पाते तुम्हारी अंतहीन पीड़ा को। आज नहीं चली मेरी कलम, सच कहूँ कलम की धार भी थोती सिद्ध हो रही है। सच कहूँ कलम की धार भी थोती सिद्ध हो रही है तुम्हारी कर्णभेदी पैनी चीखों के आगे। कैसे बांधूं तुम्हारे टूटते स्वरों के तार, कैसे बांधूं तुम्हारे टूटते स्वरों के तार सार्थक वाक्यों की शर्तों में। कैसे बांधूं तुम्हारे टूटते स्वरों के तार सार्थक वाक्यों की शर्तों में। तुम्हारे कोमल वदन को भूखे भेड़ियों के पैने नाखूनों में खरोंच कर निकाला गया अंश पर कैसे दूं उपमा। तुम्हारे कोमल वदन को भूखे भेड़ियों के पैने नाखूनों से खरोंच कर निकाला गया अंश पर कैसे दूं उपमा। उफ, सच में नहीं लिख पा रही मेरी कलम तुम्हारी निरी दशा पर कुछ। वैसे सुना है मैंने सरकार दे रही है, वैसे सुना है मैंने सरकार दे रही है तुम्हारी दर्दनाक चीखों पर ढेरों मुआवजे। वैसे सुना है मैंने सरकार दे रही है तुम्हारी दर्दनाक चीखों पर ढेरों मुआवजे। अच्छा इतना तो तुम भी जान गई होगी, अच्छा इतना तो तुम भी जान गई होगी कि दरअसल
तुम्हारी तरह ही टूटी हुई है हमारी सरकार की रीढ़ की हड्डी। अच्छा, इतना तो तुम भी जान गई होगी कि तुम्हारी तरह ही टूटी हुई है हमारी सरकार की रीढ़ की हड्डी भी। मेरी अगली कविता का शीर्षक है दीप। सरल नहीं है दीप बनना, सरल नहीं है दीप बनना भी, स्वयं को न्यौछावर करना होता है उजास की चाह में। स्वयं को न्यौछावर करना होता है उजास की चाह में, जलना पड़ता है सीमित आकार में असीमित प्रेम के लिए। जलना पड़ता है सीमित आकार में असीमित प्रेम के लिए, नेह की वाती को डुबाना पड़ता है समर्पण की चिकनाहट में। नेह की वाती को डुबाना पड़ता है समर्पण की चिकनाहट में, देहरी पर यूं ही नहीं मिल पाता उसे स्थान। देहरी पर यूं ही नहीं मिल पाता उसे स्थान, अपनी गरिमापूर्ण लक्ष्य की प्राप्ति के सौभाग्य की वरीयता का सदैव मिला है उसे अधिकार। उस पर भी वो भी हो ही जाता है समय की कटुता का शिकार, जिस निशीथ की कालिमा को वो हरता है अपने प्रेम का अनुपम रूप गढ़ता है। प्रीत पर सब हारता है अपना निज अस्तित्व नकारता है, वही सुबह शव सा पड़ा निगाहों में अश्कों को संजोता है। सचमुच दीप बनना भी बहुत कठिन होता है, सचमुच दीप बनना भी बहुत कठिन होता है। मेरी अगली कविता का शीर्षक है पिता की पीड़ा। फूल जाता था उनका सीना, कंधे हो जाते थे थोड़े ऊंचे। फूल जाता था उनका सीना, कंधे हो जाते थे थोड़े ऊंचे, आँखों में दौड़ जाती थी चमक। मेरे पिता अक्सर गर्वित हो जाते थे मेरी प्रशंसा पर। मेरे पिता अक्सर गर्वित हो जाते थे मेरी प्रशंसा पर, तब नहीं सताती थी उन्हें कभी लड़की के पिता होने की पीड़ा। बड़े शान से स्वीकारते थे वे मेरी सफलताओं की बधाइयाँ। मेरी खनकती हंसी में हो जाते बहुत खुश, जैसे उनकी सारी दुनिया थी मैं। पर मेरी बढ़ती उम्र के साथ आने लगे उनमें अनेक असहज परिवर्तन। पर मेरी बढ़ती उम्र के साथ आने लगे उनमें अनेक असहज परिवर्तन। बोझिल होने लगे उनके कंधे, कांपने लगा उनका हृदय और झुकने लगी उनकी नज़र। बोझिल होने लगे उनके कंधे, कांपने लगा उनका हृदय और झुकने लगी उनकी नज़र। मेरी विवाह की बात पर आज भी याद है, मेरी विवाह की बात पर आज भी याद है मुझे मेरे पिता का वो चेहरा जब साफ झलकने लगा था, उनके चेहरे पर बेटियों के पिता होने का दर्द। ना चाहते हुए भी दे दी थी तब सहमति मैंने उनकी पसंद पर, क्योंकि सचमुच तब सारी दुनिया थे मेरे पिता, और मैं महसूस कर रही थी उनकी पीड़ा बड़ी गहराई से। और मैं महसूस कर रही थी उनकी पीड़ा बड़ी गहराई से। अगली कविता का शीर्षक है प्रेम और मैं। हमेशा से ही रहा प्रेम और मेरे बीच अद्भुत संजोग। जब भी चाहा मैंने उसे पाना, वो उचट कर हो गया और दूर। जब भी चाहा मैंने उसे पाना, वो उचट कर हो गया और दूर। बहुत तलाशा उसे संबंधों के बीच अपने आसपास, अपनत्व की लालिमा लिए चेहरों में। बहुत तलाशा उसे संबंधों के बीच अपने आसपास, अपनत्व की लालिमा लिए चेहरों में, पर नहीं मिला। बस दूर कहीं लुभाता रहा जादू ही छड़ी की तरह, या रहस्यमय टापुओं की तरह। किताबों में छपी प्रेम कथाओं से लेकर रंगीन चलचित्रों के पटल तक हमेशा ही खींचता रहा प्रेम का आकर्षक रूप मुझे अपनी ओर। पर जब भी चाहा मैंने उसे समझना, तो वो लगा बहुत ही उथला।
रंगीन परी कथाओं वाला प्रेम, सोचती हूँ क्या काल्पनिक कथाओं में ही छूट गया होगा। मृदुल सरल निर्मल बिल्कुल गुलाब सा प्रेम, शायद किसी डायरी के वजनदार पन्नों में दबे दबे ही अपनी अंतिम आह में खो गया होगा कहीं। मेरी अगली कविता का शीर्षक है शाश्वत प्रेम। एक रोज पूरा का पूरा आसमान नापूंगी मैं, एक रोज पूरा का पूरा आसमान नापूंगी मैं, फैलाकर अपनी दोनों बाहें, उसके एक सिरे से दूसरे छोर तक बित्ता भर भी, उसके एक सिरे से दूसरे छोर तक। अगली कविता का शीर्षक है शाश्वत प्रेम। एक रोज पूरा का पूरा आसमान नापूंगी मैं, फैलाकर अपनी दोनों बाहें, उसके एक सिरे से दूसरे छोर तक बित्ता भर भी नहीं छोड़ूंगी शेष। हथेली पर रख लूँगी सुर्ख लाल जलता सूरज, हथेली पर रख लूँगी सुर्ख लाल जलता सूरज, किसी दौड़ते भागते बच्चे की बड़ी गेंद की तरह थोड़ा मचलने दूँगी उसे भी जिद में। किसी दौड़ते भागते बच्चे की बड़ी गेंद की तरह थोड़ा मचलने दूँगी उसे भी जिद में, पर रहने दूँगी टिमटिमाते आसमान, टिमटिमाते असंख्य तारों के बीच तुम्हारे लिए प्रेम के प्रतीक चाँद को, पर रहने दूंगी टिमटिमाते असंख्य तारों के बीच तुम्हारे लिए प्रेम के प्रतीक चाँद को, क्योंकि जानती हूँ मैं अंत में बस प्रेम ही बचता है, क्योंकि जानती हूँ मैं अंत में बस प्रेम ही बचता है, जो रखता है जिंदा पृथ्वी और आकाश के बीच पलती सारी सृष्टि को, जो रखता है जिंदा पृथ्वी और आकाश के बीच पलती सारी सृष्टि को। सब कुछ खत्म होने के बाद भी थोड़े से विश्वास को सालों साल तक। मेरी अगली कविता की शीर्षक है कुछ मुट्ठी भर लड़कियाँ। कुछ मुट्ठी भर लड़कियाँ। कुछ मुट्ठी भर लड़कियाँ हमेशा नहीं ढोती निराशाओं को अपने कंधों पर, कुछ मुट्ठी भर लड़कियाँ हमेशा नहीं ढोती निराशाओं को अपने कंधों पर, वे सदा बांधे रखती हैं थोड़ी सी उम्मीद अपने आंचल के छोर में, वे सदा बांधे रखती हैं थोड़ी सी उम्मीद अपने आंचल के छोर में, सदैव करती रहती हैं प्रतीक्षा बुरे दिनों में भी अपने अच्छे समय की, सदैव करती रहती हैं प्रतीक्षा बुरे दिनों में भी अच्छे समय की। आत्मविश्वास से चमक उठती हैं उनकी आँखें घने अंधकार में भी किसी जुगनू की तरह, आत्मविश्वास से चमक उठती हैं उनकी आँखें घने अंधकार में भी किसी जुगनू की तरह। असहनीय दुख में भी करती हैं परिभाषित उनकी सहनशीलता सुदृढ़ता को, असहनीय दुख में भी करती है परिभाषित उनकी सहनशीलता सुदृढ़ता को। उन्हें कभी नहीं तोड़ पाते सामाजिक कुप्रथाओं के प्रहार, उन्हें कभी नहीं तोड़ पाते सामाजिक कुप्रथाओं के प्रहार। वे रखती हैं हमेशा सकारात्मक तर्कों की ढाल, वे रखती हैं हमेशा सकारात्मक तर्कों की ढाल, होकर सजग और बाचाल, होकर सजग और बाचाल। ये मुट्ठी भर लड़कियाँ करती हैं प्रतिनिधित्व युवा नारी जाति का, ये मुट्ठी भर लड़कियाँ करती हैं प्रतिनिधित्व युवा नारी जाति का। मेरी अगली कविता का शीर्षक है माता और पिता। माता पिता। अपनी संतान के लिए धरासी होती है माँ, अपनी संतान के लिए धरासी होती है माँ, और पिता विस्तृत आसमान सा। वो धैर्य और तटस्थता का करती है संचार, वो भरता है भाव आत्मविश्वास और सम्मान का, वो भरता है भाव आत्मविश्वास और सम्मान का। पर दोनों में से किसी एक के ना होने पर किसी एक को ही बंटना पड़ता है दोनों भागों में बराबर,
पर दोनों में से किसी एक के ना होने के बाद किसी एक को ही बंटना पड़ता है दोनों भागों में बराबर, क्योंकि किसी एक के बित्ता भर भी कम होने पर आकार नहीं ले सकता कोई क्षितिज का आकर्षक बिंदु। इस कविता का शीर्षक है विकास एक सवाल। देश के हालात बहुत ख़राब हैं भाई, सुरसासी मुँह फाड़ रही बढ़ती महंगाई। स्वास्थ्य और शिक्षा का तो और भी बुरा हाल है, सादा दाल रोटी चल रही घोड़े की चाल है। साहब कहते हैं देश का विकास हो रहा है, सच कहूँ तो आदमी खुद अपनी लाश ढो रहा है। ऊंचे भवनों के पीछे झोपड़ियाँ छुप रही हैं, हाँ मिट रही है गरीबी, सांसें जो रुक रही हैं। षड्यंत्रों का ये बामन अवतार है, 3 पग में नापता सारा संसार है। पहले तो योजनाओं की मखमली पोटली लुभाती है, बाद में राजनीति कान पर झुनझुना बजाती है। सर पर पहनकर ताज कुचक्र की माया रचते हैं और वर्तमान की जाने दें भूत भविष्य तक इनकी उंगलियों पर नचते हैं। श्रम से मुट्ठी भर कमाने वाले कहाँ तक इस विकास की दौड़ में दौड़ पाएंगे। रोटी कपड़ा और मकान के फंदे में उलझे एक दिन प्राण ही छोड़ जाएंगे। आने वाले कल को लेकर उनकी वैसे तो संभावनाएं अपार हैं, पर सारी अतृप्त इच्छाओं का जनता की टूटती कमर पर भार है। उन्हें तो केवल विकासशील देशों में शामिल होने का मोह पास है, पर पेट में चिपकती पसलियों में केवल भूख का एहसास है। ये कैसा विकास है? टूटती युवा उम्मीदों के हाथ से छूटती सुनहरे कल की आस है। ये कैसा विकास है? क्यों इस देश का भविष्य बेरोजगारी का भार ढो रहा है? मैं आपसे पूछती हूँ साहब, ये कैसा विकास हो रहा है? भैया एक कविता और पढ़ कविता का शीर्षक है बसियत। जिंदगी के कुछ पल उठाकर रख दिए हैं संदूक में कहीं मैंने अपने फुर्सत के क्षणों में धूप दिखाने के लिए फैला देती हूँ खुली उन्हें खुली छत पर। उनमें से कुछ रंग हैं होली के, थोड़ा सा दियों का प्रकाश, चंद आवारा से बादल और कुछ हवा के मतवाले झोंके। बचपन की मीठी यादें, पुरानी गर्माहट लिए कुछ लिहाफ, और हाँ मेरी हंसी के कुछ ठाके भी हैं उनके साथ। सब कुछ सहज कर रखे हैं मैंने वक्त की दीमक से बचाकर संदूक में। कहीं तुम सब कुछ ले लेना मेरे बाद, तब फैला देना होली के रंग, रोशन होने देना चिराग, बरस जाने देना मेरी खनकती हंसी के ठाके पूरे घर में। बस यही है मेरी बसियत तुम्हारे लिए।